मत करना है। तो हाय डियर, तो मैं आ चुकी है एक न्यू धमाकेदार वीडियो लेकर। तो आज मैंने खा ली और आज मोला और आज मैं पूरे दिन पाद मारने वाली हूँ कुछ करके। तो मेरे बॉयफ्रेंड के साथ में प्रैंक करने वाली हूँ, पार्टी प्रैंक। तो उसका रिएक्शन क्या होता है वीडियो में एंड तक देखना और स्किप मत करना। और आप लोग चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना। तो मिलते हैं वीडियो के एंड में। तो चलिए शुरू करते हैं। क्या हुआ? कुछ नहीं, पेट में गड़बड़ हो रही है, कुछ ज्यादा ही खा लिया है हमने। पेट में गड़बड़ हो रही है तो वॉशरूम में जाइए ना। वॉशरूम में जाके हुई फिर भी हो रही है। क्या खाया था? आपने वो जो पनीर मसाला तड़का, तो क्या हुआ? गड़बड़ हो रही है साला। पानी पी के आती है वो लेके आती है। और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी। शर्म कर ले, कुछ शर्म कर। क्या शर्म करूं मैं? इतना भी पाद आ रहा है तो पाद मार मार के पूरा रूम खराब कर दिया। वो मेरे को सांस लेने में दिक्कत हो रही है अब। खराब हो गया। आ रही है तो उसको कंट्रोल करना सीख। साला पूरा रूम की माँ बहने कर दिया। अच्छा सॉरी, अब नहीं करूं। मेरे दिमाग में चढ़ गया है अभी तो। वो एक सेकंड, लेकिन एक सेकंड। क्या दिमाग खराब कर रही है पागल। यहाँ से उठ, पग यहाँ से। अच्छा सर, अब अगर यह एक बार और करती है ना तो बस। अब तो देखो मैं मुंह पे मार। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। क्या खा के आई है? आलू पराठा खाया था ना सुबह। अच्छा सॉरी, मैं स्प्रे छाड़ी। मैं फिर सो के आती हूँ। कंट्रोल कंट्रोल उदय। अब जाके सुकून मिला। अब तू यहाँ से दूर है, दूर है अब यहाँ से। इतना गंदा की हे प्रभु, हे हरि राम कृष्ण जगन्नाथ प्रेमानंद, ये क्या हुआ? मत करना है। सुबह से के लेके आऊंगी। चीटिंग करता है तू, चीटिंग करता है तू। चली गई अब बस। कुछ नहीं, चला गया है। अभी भी अलग कोने कोने में सब जगह पे आ रहा है। हट यहाँ से, जा। अब तू जा यार, नहीं तो मैं मेरा चला जा। अब तो यार दिमाग खराब मत कर यार बाकी। जा रहा हूँ। ऑफिस से बाहर चलेगी क्योंकि मैंने वो स्प्रे छाड़ा था वो बाद मारने वाली मेल का। तो आप सबको फाइनली वीडियो कैसा लगा? अच्छा लगा हो तो प्लीज एक लाइक कर दो, शेयर कर दो, सब्सक्राइब करके जाना। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो
उसके लिए हमारे चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कर दो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, थैंक्स फॉर वॉचिंग।